Morning students, this is science video. We have finished with the explanation of the keywords and summary of this chapter, first chapter, and today we are starting with the exercises which you have to do it in your book with the pen. Clear? I have the book of library, that's why I'm doing with the pencil, because I have to return it, but you have to do it with the pen, otherwise it will be erased after some time. Today we are starting with the take the right answer and fill in the blanks of page number 13. After this video, I will send the picture of this exercise. Then you will start writing in your book and send it to me for checking. Clear? So let's begin with the explanation and the working of take the right answer and fill ups. In the take the right option, first you have to see all the four options and find out the correct answer. If you have find out the correct answer, then just tick in front of the right option. Clear? And this you have to do it after this video. Don't do it right now. Okay? So you have to do it after the video, after I will send the picture. Then you will do it. Clear? And in the Philips, you have to do it the correct answers and the correct spelling. So these two you have to do it in today's lecture and show it to me in the WhatsApp class. So let's begin with the page number 13, take the right answer and fill ups. This is page number 13. You have to take the pen and the book. Clear? So as you can see, take the right option with it is having questions with four options and one option is correct. So you have to just tick in front of the correct option. Clear? In the fill in the blanks, you have to write the proper spelling of the fill ups. Spelling mistake mat kariyega. Theek hai? Dhyan se spellings dekh kar aur tab likhiye. Ye picture main aapko bhejungi tab aap kaam karenge. Theek hai? Abhi sirf samajhne ka kaam kariye. So first one, the leaves of which the following plants are modified to trap insect. ऐसी leaves जो modified होती हैं ताकि वो insect को trap कर सकें, तो कौन सी हैं इसमें? Venus flytrap, cabbage, cactus, fern. तो right answer is Venus flytrap. Which of the following is the process by which plant make their own food? ऐसा क्या process है जिसमें plant अपना खाना खुद बनाता है? Reproduction, respiration, photosynthesis, breathing. So right answer is photosynthesis. Which of the following help the plant in gaseous exchange? ऐसा क्या होता है, किस part of plant में होता है जहाँ पे gas exchange होती हैं? तो veins, midrib, chlorophyll, stomata. So stomata is the right answer. Fourth one, carrot stores food in which of the following parts? कैरेट अपना खाना, कैरेट का जो भी प्लांट है वो अपना खाना किस पार्ट ऑफ प्लांट में रखता है? तो रूट्स, स्टेम, लीव्स, सीड. राइट आंसर इज रूट्स. फिफ्थ वन, विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट रिक्वायर्ड बाय प्लांट्स फॉर फोटोसिंथेसिस. ऐसी क्या है तीन चीज़ें हैं जो फोटोसिंथेसिस के काम आती हैं, और चौथी चीज़ ऐसी क्या नहीं है जो फोटोसिंथेसिस में काम नहीं आती है? फर्स्ट वन, सनलाइट, ह्यूमिडिटी, कार्बन डाइऑक्साइड, वाटर. अब आपको ये पता है सनलाइट, कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर ये तीनों चीज़ें ज़रूरी हैं, बट यहाँ पे नॉट रिक्वायर्ड लिखा हुआ है. नॉट मतलब नहीं, तो क्या नहीं ज़रूरी है वो क्या है? ह्यूमिडिटी. ह्यूमिडिटी क्या होती है? नमी. वो नमी की कोई ज़रूरत नहीं है, जो बारिश के इलाके में होता है ना नमी, वो ह्यूमिडिटी हमें नहीं चाहिए फोटोसिंथेसिस में. सो दिस इज़ ऑल अबाउट टेक द राइट आंसर. ये आपको बुक में ही करना है, कॉपी में कुछ मत करिएगा. ठीक है? कॉपी में मैं बताऊंगी क्या करना है क्या नहीं, तो अभी सिर्फ ये बुक में करना है. टेक द करेक्ट आंसर और फिल इन द ब्लैंक्स. नाउ फिल इन द ब्लैंक्स और पेन से करिएगा. मैंने पेंसिल से इसलिए किया है क्योंकि मेरे पास लाइब्रेरी की बुक है. ठीक है? तो आपके पास तो आपकी खुद की बुक है, तो इसलिए आप पेन से करिएगा क्योंकि बाद में ये इरेज हो जाता है. फिल इन द ब्लैंक्स. फर्स्ट वन, सनलाइट इज़ रिक्वायर्ड बाय प्लांट्स फॉर फोटोसिंथेसिस. सनलाइट किस बात के लिए चाहिए हमें?
मतलब प्लांट्स को किस बात के लिए चाहिए, तो वो क्या है, फोटोसिंथेसिस के लिए चाहिए, ठीक है। लीव्स ऑफ पिचर प्लांट, सॉरी लीव्स ऑफ पिचर आर मॉडिफाइड टू ट्रैप, पिचर का जो भी लीव है वो किस लिए मॉडिफाई होता है या फिर किस लिए वो बैग जैसा बनता है, ताकि वो किसको ट्रैप कर सके, इंसेक्ट्स को। तो स्पेलिंग है INSECTS, क्लियर। थर्ड वन, प्लांट स्टोर फूड इन द फॉर्म ऑफ, प्लांट अपना खाना किस फॉर्म में रखता है, तो वो क्या है, स्टार्च, ठीक है, STARCH। फोर्थ वन, अपार्ट फ्रॉम एक्सचेंज ऑफ गैसेस, टोमेटा ऑल्सो हेल्प्स इन द प्लांट इन, एक तो स्टोमेटा का काम है एक्सचेंज ऑफ गैसेस, मतलब कार्बन डाइऑक्साइड अंदर लेना और ऑक्सीजन बाहर छोड़ना, लेकिन उसके अलावा भी और एक काम है। तो स्टोमेटा का एक और काम क्या है, ट्रांसपीरेशन, वो क्या करता है, एक्सेस वाटर को बाहर निकालता है, किसके, वाटर वेपर के थ्रू, ठीक है, तो उसको हम बोलते क्या हैं, ट्रांसपीरेशन, इज इट क्लियर। फिफ्थ वन, द लीव्स ऑफ कैक्टस आर मॉडिफाइड इनटू थॉर्न्स, लीफ जो कैक्टस प्लांट का लीफ होता है वो किस चेंज किस में हो जाता है, थॉर्न्स में, कांटों में, ठीक है। तो इतना आपको आज की डेट में करना है, यहाँ पे आप डेट डालेंगे आज की, और ये काम बुक में करिएगा, किस में करेंगे, बुक में, ठीक है, कॉपी में कुछ भी अभी नहीं करना है। थैंक यू सो मच, और ये पिक्चर आपको मैं भेजूँगी, तब आप काम करेंगे। थैंक यू।